तू हाँ, तू मरवा ऊपर दे। चलेगा क्या? ऊपर चलेगा ना तू? कहाँ है पे? ये रहा, ये रहा। मैडोना के अंदर घुस रहे हैं। और अरे अरे अरे। आने दे, आने दे। मैडोना के अंदर है। दूरों भी पैरी है। जो भी चला गया मैडोना के अंदर। कत्ता तो कह रहे सी जा रहे हो। ऊपर तो है नहीं उन छत पे। चलो ਆਪਾਂ ਲੂਟ ਕਰਦੇ ਆ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਹੀ ਫੜਾਂਗੇ। ਹੁਣੇ ਭੱਜ ਦਾ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਲੂਟ ਕਰੋ। भाई मैं इधर ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਮੋਡ खेल रहे थे। फिर इन्हें ही मोड का फायदा चक के मेरी हेल्थ कट करती मुक्के मार के। फिर मैं भज्जा मैं ऊपर ही फिर वो अंदर घुस गया। ये दोनों प्रशांत बहुत तिखा बंदा। जल्दी कर, जल्दी कर। हो गया। करा दो बंदे आन गए ले। ओए, मैं मार दूं उसमें, बम भी है मेरे पास। मैं ना मजाक। ओए गेट ना खुलने देना उनको भागने नहीं देना। आ जाओ ऊपर आ जाओ। नहीं अभी तो है वैसे। वो मैं मारूंगा। भाई कमीना। ये सुनने। तेज बन रहा प्रशांत। मेरे पास है। मेरे को दे दे थोड़ा। हाँ बहुत है मेरे पास आजा। घेर दे। चल 6 दे दे एक 6 गोली दे। वो अब आला प्रशांत तू भी ले ला 40 गोलियां। आजा आजा देती हूँ ना। दरवाजे से निकाल रखो। खुंजे में होंगे। ओ कौन था ये? वो मैं पीछे से घुसूंगा ना तब तुम अंदर आना। रुक जाओ अभी। मैं पीछे से घुसता हेल्थ हूँ। हेल्थ दी पे थोड़ी। अंदर आ जाना फिर मरवा मत देना वो। हाँ आऊं। 1 2। आ गया। दो थे यार। चल भाग जाओ। अच्छा दूसरे ने इसे मार दिया। और क्या। आई नहीं भाई। मेरे को दे वो हेल्थ की उसकी यार। हेल्थ ना लगाओ उसकी ले लियो अभी जो आएगी। और क्या आ जाती है। मैं लो एक दो गोलियों के बाद ही आ गई है देख। आ गई हेल्थ। मैं तो हाँ आई, हेल्थ ही नहीं आई। कह रहा हूँ गलती नहीं आई। कह रहा है
प्रशांत को वो लेने देखा उसमें मैं ओ घुस गया। भाई जा भैया। ओ एमपी की हट जा भाई, 5 का एमो छोड़ दे। 5 का एमो भी चलती जा रहा। गई। ऐसे मारते हैं मुक्को से। कुछ नहीं आया मेरे पास। ओए ओम की गोलियां तो दे दो, कौन ले गया? वो लो जियो हम भी किसके हाथ में आ गई। तू क्या करेगा उनका? आ ओए रहा हूँ। ओम की गोलियां दे। ओए चल ले आजा। तो मेरे तेरे पास है ओम की गोलियां? मैं क्यों चखूंगा? दे दे। आओ। वो मेरे पास नहीं है, हैप्पी के पास ही है। गेट रेमो एक्सटेंडेड है एयर का, मेरे पास तो है नहीं। दे ओए तेरी गोलियां दे। ए भाई दे। ये क्या करा इससे? ये तूने रिकॉर्ड कर रहा है, ये तो रिकॉर्ड कर रहा है। क्या कर ओए ओए कर दे रहा। हो ही नहीं रहा ये। रहने दे। मर मरता थोड़ी था तब से। हट जा तू, परेशान तू चल जा इधर से, मैं देता रहेगा। जा। वो क्या है ये तेरे? प्रो छोड़ नहीं देना चाहिए तो से। तेरे तेरे बरसाया। ओ भाई भाई साहब। ठीक जा। हट जा, साइड हो तू साइड हो, मैं देख रहा हूँ। साइड हो जा। नहीं दे। अच्छा थल्ले कूद के होएगा। उससे पहले मरना चाहिए तो। रहने दे रहने दे। मुझे लग रहा है मरेगा। ओ भाई। मर गया है। ये रुक रुक रुक। वो भाई पूरे एंड टाइम में बचा है मरने से। मुझे तो लगा था गया। आ चले फिर नीचे। आ चले समय। चलते हैं, गाड़ी गुड़ी देख ले। दे दे भाई। तू क्या करेगा?
दोबारा मार। मुझे तब पता लग गया बंदे आवे आ जा पी सीधा बंदों पे वो ये पैर कैसे हो गया। वो प्रो नहीं है कुत्ते को। ओ भाई इतना प्रो क्यों है ये इतना प्रो। वाला। वो जाके रहते वो मार ही दिया। ओ ये गलत कर दिया। नहीं मिला। वो 6x चेक ले। मेरे पे अटैक। शॉट मेरे पास तो है भाई M2 पर 6x का काम। मरा कहाँ है तू। ये है ये है तू। कुछ नहीं आ रहा कुछ नहीं आ रहा। बंदे की ने दो आए सी बड़े नूब सी। रश कर। एक तो गड्डी चलाता चलाता ही नॉक कर देना। जो ड्राइवर था वो तो गया था। चला प्रशांत आगे बग्गे लगे। शाम को खेल लेंगे इसके बाद 7 बजे। ओ यार टायर फटा हुआ है इसका। धोखा कर गया। गाड़ी से पता ही लगा कब हो गया ना उसको। इस स्पीड से तो हम 2022 तक पहुंच जाएंगे। मस्त है बाबा। कभी कभी होता है तो ये वीडियो तो पा ही देता है इससे बढ़िया। कर रही है रिकॉर्ड। वो ड्रॉप पड़ी वो देख। क्या पड़ा है। Marked a location. कहाँ पे। उधर भी है। इससे देर तो भाग के पहुंचता। मारो हैप्पी तेरे तुम इधर। उठ लिया क्या मिला। कुछ नहीं है खा लिया। लूटी उसते पहुंचते ਨੂੰ साल लग जाना। आ जाओ बग्गी से। बग्गी बग्गी खड़ी हो गई। एक और पाड़ते हैं फिर थोड़ी सही और स्पीड से। आ जा। ओ भाई वो क्यों पाड़ दिया। कोई बहन
उन्हें मार दूंगा साले। बच गया बच गया। नहीं मार रहा यार तेरे को, मजाक कर रहा है अपन, तेरे साइड साइड से नेट गिर रहा था। अच्छा